सर्दियों के मौसम में खांसना और छींकना बहुत ही कॉमन है। तो अगर आप बिगिनर्स हैं और आपको नहीं पता कि इंग्लिश में खांसी करने को और छींकने को क्या बोलते हैं, तो लेट अस सी। इंग्लिश में खांसी करने को हम बोलते हैं कॉफिंग, COUGH। कुछ लोग इसे कफिंग बोलते हैं, बट दैट इज रॉन्ग प्रोनाउंसिएशन। आई एम कॉफिंग अ लॉट नाउअडेज। और इसी तरह छींकने को हम इंग्लिश में बोलते हैं स्नीजिंग। मीन्स आप स्नीज कर रहे हैं। अगर आपको बोलना है यू आर स्नीजिंग, आप छींक रहे हैं, मीन्स यू आर स्नीजिंग। So if you found it useful and interesting, then please do like, share and subscribe to show support to the channel.